बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। होप यू आर फाइन। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे। तो आज मैं लाई हूँ आपके लिए एक बहुत ज़रूरी और इंटरेस्टिंग वीडियो। जैसे कि टाइटल से शो हो रहा है कि आज हम फोनिक्स पे बात करने वाले हैं। फोनिक्स बेसिकली साउंड्स को कहते हैं। तमाम अल्फ़ाबेट्स के जो साउंड होते हैं इसको हम फोनिक्स बोलते हैं। जिस तरह के उर्दू में हरूफ होते हैं तो उनकी अपनी अपनी आवाज़ होती है। जैसे बे से बा, ते से ता, ऐसे ही इंग्लिश के अल्फ़ाबेट्स की साउंड होती है। इनको आज मैं डिस्कस करेंगे कि सबसे पहले हम ए से स्टार्ट करेंगे। आजकल स्कूल में बच्चों को फोनिक्स से पढ़ाया जाता है। जैसे पहले हम पढ़ते थे ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, सी फॉर कैट। अब उस तरीके से नहीं पढ़ाया जाता, जिसकी वजह से अक्सर माँ कंफ्यूज हो जाती है कि उन्हें कैसे पढ़ाना है। जैसे कि वो खुद तो हम लोग ऐसे पढ़े हुए हैं ए फॉर एप्पल, बट अब फोनिक्स में पढ़ाते हैं तो माँ को भी फोनिक्स के साउंड्स का नहीं पता होता और बच्चों को भी नहीं पता होता, क्योंकि बच्चे बहुत छोटे हैं, वो जो स्कूल में पढ़ के आते हैं भूल जाते हैं। तो स्पेशली वीडियो उन माओ के लिए जिन्हें फोनिक्स के साउंड नहीं आते, तो इंशाल्लाह मेरी वीडियो उनके लिए बहुत हेल्पफुल साबित होगी। तो ये फोनिक्स से पढ़ाए, जैसे अब फोनिक्स से हमने पढ़ना है तो हम ऐसे पढ़ेंगे ए या एप्पल, बी बा बॉल, सी का कैट। अब हर स्कूल में, चाहे वो हाई क्लास स्कूल हो या मिडिल क्लास है, अब फोनिक्स से ही पढ़ाया जाता है, यानी अल्फ़ाबेट्स को इसके साउंड्स के साथ पढ़ाया जाता है। तो आइए फिर हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं ताकि ये आपके लिए हेल्पफुल साबित हो। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। ए की साउंड है ए। एप्पल। बी बा बॉल, बी बा बॉल। सी की साउंड है ख, सी ख, सी का कैट। डी डी को हम बोलेंगे डॉ, डी डॉ डॉग, डी डा डॉग, या डी डा डॉल। ओके। ई ए, ई ए, ए, ई ए, ई ए, एलिफेंट। एफ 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 एफा फैन, एफा एफा। जी ग, जी ग गर्ल, जी ग गर्ल, जी ग गर्ल। एच हा, एच हा हेन, एच हा हेन। आई की साउंड है ई, आई ई, आई की साउंड है ई, आई ई, इंक, इंक। जे जे, जग। ये जे छोटे हरूफ इसलिए लिख रहे ताकि आपको पता हो कि हमने कितना छोटा रखना है या कितना बड़ा। जे जा, जे जा जग, जग। के का किंग, के का किंग। एल ला, एल ला लैम्प, एल ला लैम्प। मीम की साउंड एम मा मून,
moon. N nest. N nest. N nest. O होंठों को खोल करके O orange. Orange. P pen. Pen. इसके बाद क्यों खोल का आपको छोटा लिखा है ताकि आपने भी इसे छोटा सा करके पढ़ना है। क्यों क्वीन। और रैबिट। एस के साउंड सन। टॉप। यू umbrella. V van. V van. W की साउंड वाह। W watch. X-ray. Y yacht. Z की साउंड ज़ीब्रा। तो जी ये है फोनिक साउंड जो आप इस तरह अपने बच्चों को पढ़ा सकते हैं। ये आज मैंने आपके साथ शेयर की है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।